अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, जुकी वर्ग के साथ खुशामदीद। मैं हूं आपका दोस्त आसिफ। दोस्तों आज हम बात करेंगे सेंटर शाफ्ट की प्ले के बारे में। अगर आपकी मशीन स्लो स्पीड में बेआवाज़ चलती है, मतलब कि आवाज़ नहीं आती, लेकिन जब आप मशीन को स्पीड में चलाते हैं तो आपकी मशीन बहुत ही खर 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 की आवाज़ें करने लग जाती है। पर की आवाज़ें, मतलब कि शर्लाटे मारती है। मतलब कि आपकी मशीन बेहतरीन आवाज़ देती है, बदतरीन आवाज़, बहुत ही शोर करती है। सिंपल सी बात में बहुत शोर करती है। तो आपके ये वीडियो आपके लिए है। आपने वीडियो को बराए मेहरबानी पूरा देखना है। आपकी मशीन की जो प्ले है या आपकी मशीन की जो आवाज़ है, वो स्पीड में ज़्यादा आवाज़ जो करती है, वो आपकी मशीन की आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। या आपकी मशीन का जो पंप आवाज़ देता है, वो आपकी मशीन बेआवाज़ हो जाएगी। आपने क्या करना है, सिंपली आपने बैक कवर खोल लेना है। बैक कवर खोलने के बाद आपने मशीन के यहाँ से इस गरारी को पकड़ के ऊपर नीचे आपने ज़ोर से चेक करना है कि इसमें प्ले तो नहीं है। इसमें प्ले होगी तो आपकी मशीन बहुत आवाज़ करेगी स्पीड में, और गरारियाँ भी जल्दी ख़राब हो जाएंगी। आपका पंप भी ख़राब हो जाएगा इस प्ले की वजह से। वो पंप को लग के आपके पंप का जो फ़ैन है, ये देखें, ये फ़ैन होता है, इसके अंदर ये पंखा होता है, यहाँ पे वो शाफ्ट लग के ये शाफ्ट इसको ख़राब कर देती है। तो पंप भी आवाज़ देता है इसकी वजह से। तो आपने इसको कैसे करना है, प्ले इसकी कैसे ख़त्म करनी है, तो आपको सिंपली आपने क्या करना है, इस गरारी के स्क्रू को ढीला कर लेना है, दोनों को। आपने इन दोनों स्क्रू को ढीला करने के बाद शाफ्ट को नीचे से आपने हाथ लगा के ऊपर की तरफ टेक लगा के रखनी है, और ऊपर वाले पेज टाइट कर देने हैं। ये देखें दोस्तों, यहाँ से आपने क्या करना है कि इसको दबा के रखना है। ऊपर वाले गरारी के पेच आपने ढीले करके, ये समझ लो आपके पेज ढीले हो गए हैं। ढीले करने के बाद आपने इसको दबा के रखना है। क्या करना है, आपने इसको दबा के रखना है गरारी को, और ऊपर वाली जो गरारी है इसको आपने नीचे की तरफ दबा के रखना है, और इसके पेच टाइट कर देने हैं। और फिर आपने इसको खींच के ऐसे चेक करना है कि इसमें प्ले, अगर ज़रा सी भी प्ले है तो आपने वो ख़त्म करनी है। बुश को आपने ना, नीचे वाली बुश को आपने टेक लगानी है, कोई चीज़ थोड़ी के साथ कोई भी सट नहीं लगानी है आपने, ना ऊपर वाले को दबा देना है। तो सिंपली इसको ऐसे करके आपने देखना है पंप को लगा के, और इसका सेंटर करना है। आपके पंप का जब सेंटर हो जाएगा तो आपका पंप भी आवाज़ करना छोड़ जाएगा, और आपकी मशीन स्पीड में आवाज़ भी छोड़ जाएगी। और फ़र्ज़ी तौर पे अगर आपकी मशीन ऊपर से नीचे की तरफ प्ले ख़त्म हो गई है, लेकिन ये फिर इस तरफ ये ऐसे घूमने लग गई है, ऐसे इसमें प्ले आ गई है, तो आपने ये वाली गरारी खोलनी है। मतलब कि शाफ्ट में, मेन शाफ्ट में शटल में प्ले आ गई है, तो आपने ये वाली गरारी खोल के इसको साथ में मिला देना है और टाइट कर देना है। आपकी मशीन बेआवाज़ हो जाएगी, सुकून से चलेगी, कोई आवाज़ नहीं होगी उसमें। सिंपली जैसे पहले चल रही थी आसान बेआवाज़ मशीन, वैसे चलेगी, शोर नहीं होगा। नेक्स्ट वीडियो के लिए मैं सब भाइयों से इजाज़त चाहूँगा। अगर भाइयों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, और कमेंट में ओके लिख के भेजें, ताकि आप भाइयों को मुझे पता चले कि भाई मुझे देख रहे हैं, और मेरी वीडियो भाइयों को पसंद भी आ रही है या नहीं आ रही है। अगर नहीं आ रही तो आपको बताएं उसमें मसला क्या है, फिर मैं आपको वो मसला हल कर दूँगा, और आपकी समझ में आएगी इंशाल्लाह। आपकी कोई मशीन में कोई और मसला है तो आप वो भी कमेंट में बता सकते हैं, पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।